हेलो बेंट स्वागत है आप सभी का मेरे शाहद पर तो आज हम फिर से एक वाल डेकर आइटम बनाने जा रहे हैं वो भी कब बाढ़ पर तो यहां मैंने ले लिया है एक बैंबू मैट जो की मुझे एक रिटन गिफ्ट में मिला था तो उसी वाज मैं यहां यूस कर रही हूं मैंने इसे फेका नहीं है मैंने सूचा क्यों न मैं आप लोगों के साथ इसको शेयर करूँ तो यहां मैं बना रही हूं बैंबू मैट पर पेंटिंग तो यहां मैंने एक्ट्र जो पार्ट से उनको कट कर लिया है ताकि वो हमारे हाथों में ना लगे और यहां मैं डबल ट यहां मैंने इनको कवर कर लिया है और अब बारी है कलर्स की तो फ्रेंट्स यह जो डायरेक्टली आपको वास्त तयार मिल गया है एक्चुली क्या हुआ कि वो ना मेरी वीडियो डिलेट हो गई थी तो आपके साथ मैं शेयर उसको नहीं कर पाई क्योंकि अगर मैं इसको द डारेक्टली कलर्स अप्लाइ करें हैं आप चाहें तो एक पैंसल से रफली बना सकते हैं आपको मैट पर जो भी बनाना है मैंने आज यहां पर डारेक्टली पेंट स्टार्ट कर दिया है तो अगर आप डारेक्टली करना चाहते हैं तो आप डारेक्टली भी कर सकते हैं तो तो यहां मैंने रेड और वाइट कलर को मिला करके पिंक कलर बना लिया है अगर आप चाहें तो पैंसल से एक रफली बना सकते हैं उसके बाद आप कलर कर सकते हैं और यह देखें इस तरीके से मैं एकिइद करके अपने जो शेप मुझी चाहिए जो चाहिए था इसी तरीके से मैं आज इस मैट पर पूरी पेंटिंग करने वाली हूँ प्रेंस यह फ्राग्स मेरे कंप्लेट हो चुके हैं अब मैं रेड कलर ले रहे हूं यहां कैमल का और जो मेरी फ्लार्ज हैं उनको मैं हाइलाइट कर रही हूं थोड़ी डिटेलिंग कर रही हूं ताकि जो मेरे फ्लार्ज हैं थोड़ा और उभर कर आएं झाल कलर्स का काम अब हमारा खतम हो चुका है complete हो चुक है हमारी painting और अब आरी है border की तो यहां मैं border के लिए ले रही हूं brown कलर आप चाहें तो कोई और भी कलर ले सकते हैं यहां हम बॉर्डर से तो एक हमारी masking tape भी cover हो जाएगी, वो भी दिखाई नहीं देगी और एक सुन्दर सा look विया जाएगा और इसके बाद हम करेंगे last way varnish apply, colors को अच्छे से सुखने के बाद ही friends varnish कीजेगा otherwise आपके जो colors है वो सारे mix हो जाएगे varnish में और आपकी painting जो भी है वो खराब हो जाएगी so friends शरी देखते हैं इसका final look और जो मेरे चैनल पर नए है प्लीज सब्सक्राइब ज़रूर करें family friends के साथ share करें, मिलते हैं next video में next art के साथ तब तके लिए, bye